तो यार ये है मेरे दोस्त की रॉयल एनफील्ड बुलेट और इसके पीछे वाले ड्रम ब्रेक्स में से काफी ज्यादा बेकार आवाज आ रही थी। उसने ये नए गिरवाए थे फिर भी भाई आवाज आ रही थी। तो जरा सुनो भाई पहले तो कैसी आवाज आ रही थी। तो देख सकते हो भाई आप सारे, इसमें ये नॉइज आ रही है बाइक चलते हुए। सो दोस्तों आप देख सकते हो सलेंसर तो काफी ज्यादा कम नॉइस कर रहा है, लेकिन जो ड्रम ब्रेक्स हैं उनकी आवाज काफी ज्यादा बेकार आ रही है और मतलब बुलेट चलाने में बिल्कुल मजा नहीं आ रहा था। फिर हम पहुंचे भाई मैकेनिक के पास और उस भाई ने सबसे पहले इसके पीछे वाला टायर खोला ताकि वो ड्रम ब्रेक्स में ये जो नॉइस आ रही है वो चेक कर सके। टायर खुल चुका है और अब इसका चेंज पॉकेट पीछे वाला खुलने जा रहा है और उसके बाद ही भाई हमारे ड्रम ब्रेक्स हमें देखने को मिलेंगे। तो भाई ये रहे वो ड्रम ब्रेक्स और इसमें भाई उस बंदे ने हमें बताया कि जिस पहले मैकेनिक ने इस गाड़ी में काम करा था भाई उसने ये स्प्रिंग उल्टी लगा रखी थी और ये ड्रम ब्रेक्स जब नए लगाते हैं गाड़ी में तो थोड़ा सा रेकमार की मदद से इसे घिसना पड़ता है ताकि ड्रम ब्रेक्स बिल्कुल स्मूथ ना हो। और अगर आपके ड्रम ब्रेक्स स्मूथ होंगे तो भाई वो इस तरीके की ही नॉइस करेंगे। बस यही 2 दिक्कतें थी उस भाई की गाड़ी में। बाकी अगर आप भी अपनी बुलेट का काम किसी भी मैकेनिक से कराओ तो एक बार देख लेना कि उसे एक्सपीरियंस है या नहीं।